Hello, I am Dr. Sarita Joshi. Welcome to my channel. Today's topic is snoring. Snoring यानी खर्राटे. देखिए हम बहुत थके हुए हैं और हम खर्राटे ले रहे हैं तो दैट इज़ नॉर्मल. लेकिन हम रोज ही जोर जोर से खर्राटे ले रहे हैं तो देयर इज़ अ प्रॉब्लम. सो आज हम उसके लिए सोल्यूशन बताएंगे. दैट इज़ एन आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट फॉर स्नोरिंग. कि आप खर्राटे पर आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट क्या करोगे. तो सबसे पहले लेट्स सी द रीजंस कि कारण क्या होते हैं भाई स्नोरिंग करने के, खर्राटे लेने के. हो सकता है आपको नेज़ल ऑब्स्ट्रक्शन हो, आपके नाक के ट्रैक्ट में कुछ ऑब्स्ट्रक्शन हो, कुछ अटक रहा हो, या फिर आपके साइनस में बहुत ज़्यादा कफ जमा हुआ हो, या आप ओवरवेट हो यानी आप बहुत ज़्यादा मोटे हो. सो ये रीजंस है कि आप खर्राटे बहुत ज़्यादा लेते हैं. तो इसके लिए आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट क्या है. इसके लिए आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट 3 पार्ट्स में डिवाइडेड है, जिसे कहते हैं स्नेहन, स्वेदन और नस्य. स्नेहन यानी क्या. स्नेहन यानी मसाज करना है आपको. उसके लिए सबसे अच्छी चीज़ है वो है गाय का घी. गाय का घी थोड़ा सा गर्म कीजिए, गुनगुना आपके फिंगर के टिप्स पर लीजिए और उसे आपके नोज पर ऊपर और नीचे की तरफ अच्छी तरह मसाज कीजिए एटलीस्ट फॉर 10 to 15 टाइम्स. उसके बाद में आपके आईब्रोज पर अंदर से लेकर बाहर की तरफ अच्छी तरह आपको इस तरह मसाज करनी है, जिसके कारण आपका कफ जो है अंदर जो थिक हो गया है वो पतला हो जाएगा. ये कम से कम आप 3 बार रिपीट करिए, यानी 10 to 15 टाइम्स इस तरह, 10 to 15 टाइम्स अंदर से लेकर बाहर. ये आप 3 बार रिपीट करिए. ये हो गया आपका स्नेहन. इसके बाद में जो आता है वो है स्वेदन. स्वेदन यानी स्टीम लेना. अभी कोरोना पीरियड चल रहा था, हर एक के यहाँ पे स्टीमर तो है ही. तो इलेक्ट्रिक का स्टीमर आप लगाइए और डायरेक्टली स्टीम ले लीजिए. या आपके यहाँ पे सपोज स्टीमर ना है तो पतीले में पानी गर्म करिए और तौलिए से ढाकिए और स्टीम ले लीजिए. तो ये हो गया आपका स्वेदन. फिर आता है आपका नस्य. नस्य यानी नाक में से दवा डालनी है. अभी आयुर्वेद में सबसे बेस्ट जो खर्राटों पर दवा है वो है गाय का घी. लेकिन गाय का घी शुद्ध होना चाहिए. सो उसे थोड़ा सा गुनगुना करिए, गरम नहीं करना है, गुनगुना करिए. एक ड्रॉपर लीजिए, उसमें वो आप घी लीजिए, आपकी नेक की पोजीशन ऐसे पीछे करिए, आप सो जाइए और सोकर आपकी नेक की पोजीशन इस तरह पीछे करिए. ड्रॉपर से अपने हाथ से या किसी और के हाथ से आपके नाक को इस तरह लिफ्ट करके टिप को आपको 1-2 ड्रॉप इसमें और 2 ड्रॉप इस नोस्ट्रिल में आपको ड्रॉप्स गाय के घी के डालने हैं. दैट इज कॉल्ड एज गोघृत. सो ये हो गया आपका नस्य ट्रीटमेंट. देखिए ये हो गई आपकी आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट. अभी सेकेंड पार्ट ऑफ ट्रीटमेंट जो है वो है योग, जिसे आप लोग योगा कहते हैं, लेकिन हम लोग आयुर्वेद के पर्सन्स उसे योग कहते हैं, क्योंकि आयुर्वेद का एक अभिन्न अंग है वो है योग. तो उसमें बताया है कि उज्जायी प्राणायाम वन ऑफ द बेस्ट मेडिसिन फॉर क्योरिंग योर स्नोरिंग, यानी आपके खर्राटों को कम करता है. तो आप उज्जायी प्राणायाम किस तरह करोगे. देखिए आपकी जो जीभ है उसे आप बाहर करिए, निकालिए और उसे रोल करिए. रोल करके आपका तालू का जो भाग है, अंदर का तालू का भाग, उसे रोल करके वहां पे लगाना है और फिर मुंह बंद कर लेना है. देखिए इसके बाद में आपको साउंड निकालना है, आवाज निकालना है. कैसा आवाज निकालना है. खर्राटे का आवाज निकालना है. यानी सांस लेते वक्त खर्राटा लेना है, सांस छोड़ते वक्त खर्राटा लेना है. लेकिन आपको जीभ को रोल करके तालू पे लगाना है, मुंह बंद करना है, सांस लेते वक्त खर्राटा लेना है, सांस छोड़ते वक्त खर्राटा लेना है. सी हाउ आई एम डूइंग. देखिए जीभ है आपकी, उसे रोल करिए. देखिए सांस लेते वक्त आपको खर्राटे की आवाज निकालनी है, सांस छोड़ते वक्त आपको खर्राटे की आवाज निकालनी है. सी इट वंस अगेन.
देखिए, ये क्रिया बहुत डिफिकल्ट है, लेकिन आप धीरे धीरे करोगे तो आपको उसके ऊपर कंट्रोल आ जाएगा। ये आपको कब करना है? जब आप सुबह नींद में से उठते हैं तो बेड में बैठे बैठे ही कर लीजिए, और आपको रात को सोने के पहले कम से कम 10 to 15 टाइम्स, 10 से 15 बार आप धीरे धीरे करिए। शुरुआत में आप 5 से 10 बार करिए, धीरे धीरे बढ़ाइए, 10 से 15, मैक्सिमम 25 तक जाइए। इससे आपके खर्राटों का प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगा। आई होप ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल होगी। सो प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।